मैं इतने सुंदर सुंदर फ्लावर हैं और बीच में से सूर्य भगवान की चमचमाती हुई लाइट आ रही है। सरप्राइज! हेलो माय यूट्यूब फैमिली, हैप्पी धनतेरस। हैप्पी धनतेरस सबको, हम सबकी तरफ से। और अभी हम लोग रंगोली बनाने के लिए नीचे जा रहे हैं। मेरी मम्मी और मेरी दादी और मैं और घर के बच्चे, हम लोग सब जा रहे हैं अपने आंगन को सजाने के लिए, जिससे कि माँ लक्ष्मी आए हमारे घर। और आप लोग भी रंगोली बनाइए और देखिए फिर क्या मैजिक होता है। तो हम लोग जाने वाले हैं सब लोग। मेरी मम्मी तो मस्त एकदम रेडी हुई है हीरोइन की तरह। अभी तो मैं तैयार होना बाकी है। अभी तो तैयार होना बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है। और मेरी दादी अब रेडी होने वाली है। मैं सिर्फ लोअर टी शर्ट में जा रही हूँ, नहीं तो मैं गंदी हो जाऊंगी रंगोली बनाने में। फिर आके मस्त रेडी होती हूँ और फिर आपको अपना लुक भी बताती हूँ, रंगोली भी बताती हूँ, हमारे घर की पूजा भी बताते हैं। हुआ तो पापा से मिलवाते हैं और बस। ओके, बाय बाय। Thank you.